आज हम स्ट्रॉबेरी जैम को माइक्रोस्कोप में देखने वाले हैं कि आखिर स्ट्रॉबेरी जैम माइक्रोस्कोप में दिखता कैसा है। सबसे पहले थोड़ा स्लाइड पर रखते हैं और अब इस स्लाइड के ऊपर एक और छोटा स्लाइड रखते हैं और अब इस स्लाइड को माइक्रोस्कोप के नीचे बढ़िया तरीके से सेट कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बारी जैम को माइक्रोस्कोप में देखने की। लेकिन माइक्रोस्कोप में देखने के बाद कुछ ऐसा दिखा जिसे देखने के बाद तो आप जैम खाना छोड़ दोगे। लेकिन उसे देखने से पहले चलिए आज देखते हैं कि इस प्यारे से तिरंगे के लिए कौन कौन चैनल को सब्सक्राइब करता है। सबसे पहले 40x पर देखते हैं तो माइक्रोस्कोप में जैम कुछ ऐसा दिखाई देता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद अगर और ज्यादा जूम करते हो तो 100x पर आपको जैम कुछ ऐसा दिखाई देगा।